बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाइस्ता। वेलकम टू शाइस्ता फूड पॉइंट। कैसे हैं आप सब? आई होप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। दुआ है अल्लाह आप सबको खुश सेहतमंद और हंसता मुस्कुराता रखे। आमीन सुम्मा आमीन। व्यूअर्स, मौसम चेंज हो रहा है, सर्दियां आ रही हैं, हर घर में नज़ला, खांसी, गला ख़राब, ये तमाम प्रॉब्लम्स चल रही हैं। स्पेशली बच्चों में तो बहुत ही कॉमन है। तो इसके लिए मैं एक ज़बरदस्त सी रेमेडी है, ज़बरदस्त से कहवे की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसको अगर आप वीक में 2 टाइम्स बना कर इस्तेमाल करें तो ये तमाम प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी और बल्कि स्टार्ट ही नहीं होंगी। मेरे बेटे को भी इस सीज़न में एलर्जी और बलगम की शिकायत हो जाती थी, लेकिन अब मैं सर्दियाँ स्टार्ट होने से पहले ही से ये कहवा बना के देना शुरू कर देती हूँ, तो माशाल्लाह से तमाम डिजीज़ अब इससे दूर ही रहती हैं। और अब तो मेडिकल साइंस भी हर्बल मेडिसिन्स की तरफ मूव कर रही है, तो हमारे तो किचन में ही तमाम हर्ब्स मौजूद होती हैं, तो हमें तो इनसे फ़ौरन फ़ायदा उठाना चाहिए। तो चलें, इससे पहले कि नज़ला खांसी स्टार्ट हो जाए, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में घंटी भी बजा दीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और अपना फ़ीडबैक भी ज़रूर दें। तो चलें रेमेडी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक छोटा टुकड़ा अदरक को कूट लेंगे या कुचल लेंगे, ताकि इसके जूसेस कहवे में ईज़िली मिक्स हो सके। अब हम एक पैन में 2 कप पानी लेंगे और इसमें सबसे पहले एक छोटा टुकड़ा गुड़ ऐड कर देंगे हम। गुड़ आपको पता है कितना फ़ायदेमंद होता है और इससे कहवे में टेस्ट भी आ जाता है। इसको डिज़ोल्व होने में टाइम लगता है, इसलिए हम शुरू में डाल रहे हैं। अब इसमें कुटी हुई अदरक, 1 तेज़पत्ता, 1/4 टीस्पून अजवाइन और 2 से 3 लौंगे, 2 हरी इलायचियाँ और 2 टुकड़े दालचीनी के और हाफ़ टी स्पून मेथी दाना, ये तमाम हम ऐड करके इसको 5 मिनट तक बॉईल करेंगे, अंटिल पानी 2 कप से 1 कप रह जाए और तमाम स्पाइसेस के फ्लेवर कहवे में अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं। आपने देखा कि तमाम स्पाइसेस जो हमने इसमें ऐड किए हैं, वो तमाम स्पाइसेस वो हैं जिनके बेनिफिट इतने ज़्यादा हैं कि अगर हम हर स्पाइस के बेनिफिट्स बताएं तो इसके लिए एक सेपरेट वीडियो भी कम होगी। मेथी दाना, अजवाइन, जिंजर, गुड़, दालचीनी, लौंगे, हरी इलायची तमाम ही विंटर सीज़न में बहुत फ़ायदेमंद है और तमाम प्रॉब्लम्स जो विंटर सीज़न में हमें फ़ेस करने पड़ते हैं उससे हमें बचाते हैं। खांसी, गला ख़राब, नज़ला, बलगम, एलर्जी, ये तमाम प्रॉब्लम्स का सलूशन है। और गुड़ के बेनिफिट्स तो आपको पता ही है कितने ज़्यादा हैं। अजवाइन तमाम एलर्जीज़ का सलूशन है और मेथी दाना तमाम और तमाम स्पेशली बच्चों में ये बलगम का सलूशन है और बलगम बनने नहीं देता। तो अब ये देखें, ये 1 कप रह गया है, तो अब हम फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे 1 कप में छान लेंगे। और ये मैंने इशाल के लिए बनाया है, वही इसे पियेंगे क्योंकि इसे विंटर सीज़न में एलर्जी स्टार्ट हो जाती है। तो मस्ट ट्राई एंड लेट मी नो कि कैसी लगी आपको रेमेडी। दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।